ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଖବର ସହିତ ଫୋକସ୍ ପଏଣ୍ଟକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ମୁଁ ଜାଗୃତି ମହାନ୍ତି। ପାଞ୍ଚଟି ରାଜ୍ୟରେ ହୋଇଥିବା ବିଧାନସଭା ନିର୍ବାଚନରେ କଂଗ୍ରେସ ଆଉ ବିଜେପି ମଧ୍ୟରେ ଫଳାଫଳ ପରିସଂଖ୍ୟାନ ରହିଛି 3-0, ଯାହା ଠିକ୍ ଗୋଟିଏ ପଟେ ବର୍ଷକ ତଳେ କଂଗ୍ରେସ ଭାର ସମ୍ଭାଳିଥିବା ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧି ଏବଂ କଂଗ୍ରେସ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ବଡ଼ ସଫଳତା, ଅନ୍ୟପଟେ 2019ର ମହାଲଢ଼େଇ ପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ରରେ କ୍ଷମତାସୀନ ବିଜେପି, ଭାଜପା ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ଅମିତ ଶାହା ଏବଂ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ବଡ଼ ଝଟକା। 2014ରେ ଯେଉଁ ବ୍ରାଣ୍ଡ ମୋଦିଙ୍କୁ ନେଇ କ୍ଷମତାକୁ ଆସିଥିଲା ବିଜେପି, ଯେଉଁ ବ୍ରାଣ୍ଡ ମୋଦିଙ୍କୁ ଆୟୁଧ କରି ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ 18ଟି ରାଜ୍ୟରେ ମଧ୍ୟ ପଦ୍ମ ରାଜ କରୁଛି, ଆଉ ଯାହା ସାହାରାରେ 2019ର ଲଢ଼େଇ ଜିତିବାକୁ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖିଛି, ସେହି ବ୍ରାଣ୍ଡ ମୋଦି ପାଇଁ ଏବେ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି ବଡ଼ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ। ତେବେ ସବୁଠାରୁ ବଡ଼ ପ୍ରଶ୍ନ ହେଲା, 3-3 ବଡ଼ ରାଜ୍ୟର ଫଳାଫଳ 19ରେ ବିଜେପିକୁ କେତେ କ୍ଷତି କରିପାରେ? ନିର୍ବାଚନର ଉଷ୍ମତା ଭିତରେ ସୀମାରୁ କିନ୍ତୁ ଆସୁଛି ଭଲ ଖବର। ଡୋକଲାମ ବିବାଦ ପରେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଭାରତ ଚୀନ ମିଳିତ ସମରାଭ୍ୟାସ ପାଇଁ ଏକାଠି ହୋଇଛନ୍ତି। ଦେଖିବା କେମିତି ନୂଆ ରିଜର୍ଭ ବ୍ୟାଙ୍କ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଆଣୁଛନ୍ତି ନୂଆ ଆଶା। କିନ୍ତୁ ପ୍ରଥମେ ଆସନ୍ତୁ ନଜର ପକାଇ ନେବା ବର୍ତ୍ତମାନର ହେଡ୍‌ଲାଇନ୍ସ ଉପରେ। ରାଜସ୍ଥାନରେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ପଦ ପାଇଁ କସରତ। ବିଧାୟକ ଦଳ ବୈଠକରେ ସଚିନ ପାଇଲଟ, ଅଶୋକ ଗେହଲଟଙ୍କୁ ନେଇ ଜୋରଦାର ଆଲୋଚନା, ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେବେ ରାହୁଲ। ମଧ୍ୟପ୍ରଦେଶ ସସ୍ପେନ୍ସ ଦୂର, କମଲନାଥ ବିଧାୟକ ଦଳ ନେତା ନିର୍ବାଚିତ ହେବା ସ୍ପଷ୍ଟ। ସିନ୍ଧିଆଙ୍କ ପ୍ରସ୍ତାବକୁ ସମର୍ଥନ କଲେ ଦିଗ୍ବିଜୟ, ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ହେବା ନେଇ ସୂତ୍ରରୁ ସୂଚନା। କଂଗ୍ରେସର ବିଜୟ। 2019 ପୂର୍ବରୁ ବ୍ରାଣ୍ଡ ମୋଦି ଆଗରେ ବଡ଼ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ, ହିନ୍ଦୀ ହାର୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡରେ ବଦଳିବ ସଂଖ୍ୟା ସମୀକରଣ, ମହାଲଢ଼େଇ ପାଇଁ କ'ଣ ବିଜେପିର ରଣନୀତି? ଦାୟିତ୍ୱ ନେବାର 24 ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ଆକ୍ସନ ମୁଡ୍ରେ ରିଜର୍ଭ ବ୍ୟାଙ୍କର ନୂଆ ଗଭର୍ଣ୍ଣର। ଗୁରୁବାର ବ୍ୟାଙ୍କିଂ ସେକ୍ଟରର ଅଧିକାରୀଙ୍କ ସହିତ କରିବେ ବୈଠକ, ସାମ୍ବାଦିକ ସମ୍ମିଳନୀ ଡାକି ଦେଲେ ସୂଚନା। ଡୋକଲାମ ବିବାଦ ପରେ ପ୍ରଥମ ଥର ଭାରତ ଚୀନର ମିଳିତ ସମରାଭ୍ୟାସ। ଚୀନର ଚେଙ୍ଗଡୁ ସହରରେ ଚାଲିଛି 14-ଦିନିଆ କସରତ। ଭାରତର 130 ଓ ଚୀନର 100 ଯବାନ, ଆପୋଷ ବୁଝାମଣାକୁ ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ଓ ଆତଙ୍କବାଦ ବିରୁଦ୍ଧରେ ସଂଗ୍ରାମ ମୂଳ ଲକ୍ଷ୍ୟ। ଏବେ ଆସନ୍ତୁ ନଜର ପକାଇବା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ଉପରେ। ଗୋଟିଏ ପଟେ ଦେଶରେ ନିର୍ବାଚନୀ ଫଳାଫଳକୁ ନେଇ ଉଷ୍ମତା, କିନ୍ତୁ ଭାରତ ଚୀନ ସୀମାରେ ବର୍ଷ ବର୍ଷ ଧରି ଦେଖାଦେଇଥିବା ଉଷ୍ମତା ଏବେ ଟିକେ କମିଯାଇଛି। ଏବେ ଦ୍ୱିପାକ୍ଷିକ ସମ୍ପର୍କକୁ ନୂଆ ରୂପ ଦେବାକୁ ପାଦ ବଢ଼ାଇଛନ୍ତି ଦୁଇ ଦେଶ। ଡୋକଲାମ ବିବାଦ ପରେ ପ୍ରଥମ ଥର ଲାଗି ଭାରତ ଚୀନର ମିଳିତ ସମରାଭ୍ୟାସ। ସୀମା ବିବାଦକୁ ନେଇ ଗତ ବର୍ଷ ଏହି ସମରାଭ୍ୟାସ ହୋଇନଥିଲା। ଚଳିତ ବର୍ଷ ଚୀନର ଚେଙ୍ଗଡୁ ସହରରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି 14-ଦିନିଆ ମିଳିତ ସମରାଭ୍ୟାସ। ଏଥିରେ ଭାରତର 130 ଏବଂ ଚୀନର 100 ଯବାନ ସାମିଲ ହୋଇଛନ୍ତି। 3 ଫେଜ୍ରେ ଚାଲିବ ଅଭ୍ୟାସ। ତେବେ ଦୁଇ ଦେଶ ମଧ୍ୟରେ ଆପୋଷ ବୁଝାମଣା ପ୍ରୋତ୍ସାହନ କରିବା, ତା ସହିତ ଆତଙ୍କବାଦ ବିରୁଦ୍ଧରେ ସଂଗ୍ରାମ ଲାଗି ଦକ୍ଷତା ବୃଦ୍ଧି କରିବା ଏହାର ମୂଳ ଲକ୍ଷ୍ୟ। ଡୋକଲାମ ବିବାଦ ପରେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଭାରତ ଚୀନ ଏକାଠି ସମରାଭ୍ୟାସ। ଭାରତ ଚୀନର ସାମରିକ ବାହିନୀର ମିଳିତ ସମରାଭ୍ୟାସ ଡିସେମ୍ବର 10 ତାରିଖରୁ ଦକ୍ଷିଣ ପୂର୍ବ ଚୀନର ଚେଙ୍ଗଡୁ ସହରରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି। 14-ଦିନିଆ ମିଳିତ ସମରାଭ୍ୟାସ ଡିସେମ୍ବର 23 ଶେଷ ହେବ। ଚଳିତ ବର୍ଷ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଓ ଚୀନ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ସି ଜିନପିଙ୍ଗଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଅଣଆନୁଷ୍ଠାନିକ କଥାବାର୍ତ୍ତା ପରେ ଦୁଇ ଦେଶ ସୀମାରେ ଶାନ୍ତି ବଜାୟ ରଖିବା ଲାଗି ସହମତି ପ୍ରକାଶ କରିଥିଲେ। ତେବେ ଆପୋଷ ବୁଝାମଣା ପ୍ରୋତ୍ସାହନ କରିବା ଓ ଆତଙ୍କବାଦ ବିରୋଧରେ ସଂଗ୍ରାମ ଲାଗି ଦକ୍ଷତା ବୃଦ୍ଧି କରିବା ଲକ୍ଷ୍ୟରେ ଏହି ମିଳିତ ସମରାଭ୍ୟାସ କରାଯାଉଛି। ଏହି ସପ୍ତମ ଭାରତ ଓ ଚୀନ ମିଳିତ ସମରାଭ୍ୟାସ ହ୍ୟାଣ୍ଡ ଇନ୍ ହ୍ୟାଣ୍ଡରେ ଉଭୟ ପକ୍ଷର ଯବାନ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିଛନ୍ତି। ଏଥିରେ ଭାରତ ପକ୍ଷରୁ 11 ଶିଖ ଲାଇଫ୍ ଇନଫାଣ୍ଟ୍ରିର 130 ଜଣ ଯବାନ ସାମିଲ ହୋଇଥିବା ବେଳେ ଚୀନ ସେନାର ତିବ୍ବତୀ ମିଲିଟ୍ରୀ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ରେଜିମେଣ୍ଟର ପ୍ରାୟ 100 ଯବାନ ସାମିଲ ହୋଇଛନ୍ତି। 3 ଅଲଗା ଅଲଗା ଫେଜ୍ରେ ଏହି ଅଭ୍ୟାସ ହେବ। ପ୍ରଥମ ଫେଜ୍ରେ ଦୁଇ ଦେଶର ଯବାନ ପରସ୍ପରର ଅସ୍ତ୍ରଶସ୍ତ୍ର, କ୍ଷମତା ଓ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ସମ୍ପର୍କରେ ସୂଚନା ଆଦାନ ପ୍ରଦାନ କରିବେ। ଦ୍ୱିତୀୟ ଫେଜ୍ରେ ଲେକ୍ଚର ଓ ତୃତୀୟ ଫେଜ୍ରେ ଆତଙ୍କବାଦ ବିରୋଧରେ ଯୁଦ୍ଧ ଲାଗି ଡ୍ରିଲ୍ ହେବ। ତେବେ ଦୁଇ ଦେଶ ମଧ୍ୟରେ ପ୍ରତିବର୍ଷ ହୋଇଥାଏ ସମରାଭ୍ୟାସ, ଗୋଟିଏ ବର୍ଷ ଭାରତରେ ଆଉ ଗୋଟିଏ ବର୍ଷ ଚୀନରେ। ଡୋକଲାମ ବିବାଦ ପରେ ଗତ ବର୍ଷ ଦୁଇ ଦେଶ ମଧ୍ୟରେ ସମରାଭ୍ୟାସ ହୋଇନଥିଲା। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ, ନ୍ୟୁଜ୍18 ଓଡ଼ିଆ।
तबे नजर पकाइबा परवर्ती खबर उपरे राजस्थान रे के हेबो मुख्यमंत्री सचिन पायलट ना पूर्वतन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जहां भी कांग्रेस पाई बड़ो चैलेंज तबे एहारे भितरे विधायक दल बैठक परे राहुल को निकट को जाई छी फीडबैक एबे राहुल को निष्पत्ति उपरे रही छी समस्तक नजर राजस्थान और मध्यप्रदेश में कांग्रेस विजय पर नुआ सरकार गठन पर आरंभ होद्यम दुई राज्य किए हेबो मुख्यमंत्री सेने दलियों समर्थकों मध्य उत्कंठा वृद्धि पाई राजस्थान में उभय पिसी सभापति सचिन पायलट और पूर्वतन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत मुख्यमंत्री दौड़े रही आज जयपुर में नवनिर्वाचित विधायक दल बैठक बसी केन्द्रीय पर्यवेक्षक केसी वेणुगोपाल उपस्थित बसी बैठक एथिरे मुख्यमंत्री और विधायक दल नेता चयन कांग्रेस हाईकमांड को ऊपर छाड़ा को गृहित होता प्रस्ताव बैठक पर दलर केन्द्रीय पर्यवेक्षक केसी वेणुगोपाल व्यक्तिगत भाव में सबू विधायकों भेटी मतामत ने विधायकों फीडबैक को कांग्रेस सभापति राहुल गांधी को पठा यापर किए मुख्यमंत्री हेब से नहीं निष्पत्ति मुख्यमंत्री दौड़े उभय अशोक गहलोत और सचिन पायलट हाईकमांड निष्पत्ति ग्रहण करेंगे बोली कांग्रेस आज संध्यारे राज्यपाल कल्याण सिंह को भेटी सरकार गठन पर दावी उपस्थापन कर साहब रखा अशोक गहलोत जी ने सीपी साहब ने और क्या नाम सचिन पायलट जी ने प्रस्ताव को हाँ किया कि हाई कमान पे छोड़ा जाता है जैसे राहुल जी चाहेंगे जब ये विधायकों से पूछ रहे हैं कि आपकी क्या राय उसके बाद ही वो मीटिंग करेंगे दोबारा जरूर आए वो सब लोगों से बात करेंगे सर्वसम्मति से जो फैसला होगा वो सबको मान्य होगा पूर्वर आज जयपुर में अशोक गहलोत और सचिन पायलट का समर्थक माने शक्ति प्रदर्शन करते कांग्रेस मुख्यालय में दुई नेता समर्थकों मध्य भिड़ देखा मिली से निज निज नेता सपक्ष में स्लोगान दे मुख्यमंत्री करने को दावी करते पार्टी का सिस्टम है अभी राहुल गांधी जी पे छोड़ देंगे पायलट जी प्रस्ताव रखेंगे और पायलट साहब प्रस्ताव रखने के बाद सब राहुल गांधी जी पे छोड़ राहुल गांधी जी जिसको आदेश देने कोई नेता हो जाएगा मन में 100 विधायक कांग्रेस पार्टी के हैं 100 के 100 का बराबर अधिकार है 100 के 100 में से कोई भी जिसको भी आला कमान बना दे हमारे लिए सब बराबर क्योंकि सब कांग्रेस पार्टी है राजस्थान विधानसभा रे कांग्रेस मेंट 100 आसन पाई पूर्ण बहुमत हासिल कर मायावती बीएसपी कांग्रेस को समर्थन करिवो बोली घोषणा कर ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 18 ओडिया तबे राजस्थान परी मध्यप्रदेश मध्य मुख्यमंत्री ने सस्पेंस शेष सूचना मुताबक कमलनाथ ही विधायक दल नेता मध्यप्रदेश मध्य दुई प्रमुख कांग्रेस नेता पीसीसी सभापति कमलनाथ और ज्योतिरादित्य सिंधिया मुख्यमंत्री दौड़े थे मुख्यमंत्री चयन पर भोपाल ने नवनिर्वाचित कांग्रेस विधायक दल बैठक बसी दलर केन्द्र पर्यवेक्षक एके आंटोनी उपस्थित विधायक दल बैठक चली उभय कमलनाथ और सिंधिया समर्थक मैंने कांग्रेस हेडक्वार्टर में भिड़ जमाई निज निजर नेता मुख्यमंत्री करने स्लोगान देते विधानसभा निर्वाचन विजयी होगा कमलनाथ को नेतृत्व में कांग्रेस एक प्रतिनिधि टीम राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को भेटी सरकार गठन पर दावी उपस्थापन करीएसपी कांग्रेस को समर्थन देवाई घोषणा करणे बीजेपी पराजय पर मुख्यमंत्री पदर इस्तफा दे शिवराज सिंह चौहान दलर पराजय पर निजक दायी करजेपी को आशानुरूप फल मिलना गुजरात रे 25 वर्ष शासन परे भी बीजेपी तो कौनसी मते बंची जाइथला आ पुणी थरे सरकार गठन करिवारे सफल हला किंतु छत्तीसगढ़ मध्यप्रदेश रे एमिती हेई पारला नाही जेउटी 15-15 वर्ष राज को बंचे रखिबा थिला बड़ चैलेंज छत्तीसगढ़ रु बीजेपी एक प्रकार मूलपोछ हो गला मध्यप्रदेश रे हला टक्कर राजस्थान रे भी वसुंधरा राजे 5 वर्ष राज बंचे पारले नाही किंतु कथा एबे रमन सिंह कि शिवराज सिंह चौहान कि वसुंधरा राजे नुहे कथा नरेन्द्र मोदी नारो जहां सहारा ने बीजेपी 2014 जीती थिला एवं 2019 भी जितबार प्लान करी पराजय पर ब्रांड मोदी को निश्चित भाव राजनैतिक आघात लगी भाइयों बहनों आप मुझे प्रधानमंत्री मत बनाइए आप मुझे चौकीदार बनाइए चौकीदार नरेंद्र मोदी का ना उतंको चेहरा मैं दिल्ली में जाकर के चौकीदार की तरह बैठूंगा और आपको विश्वास दिलाता हूं आप ऐसा चौकीदार बिठाओगे मैं हिंदुस्तान की तिजोरी पर कोई पंजा नहीं पड़ने दूंगा ये भारतर नुआ राजनीतिक युग में प्रायतः विजय ग्यारंटी बोली धरा जाऊला किंतु एथर यही ना भी बीजेपी नौका पार करी पारिला नहीं
गत पांच वर्ष भितर प्रथम थर एमती होई जे एका संगरे तीनटी राज्य नरेंद्र मोदी सामने राहुल गांधी आगक चलीगले एमती तो शक्ति लगे प्रधानमंत्री कौन अभाव रखी नथिले तथापि से बीजेपी को सही पराजय रक्षा करि पारिलेनी जहां आगे 2019 सबुठारु बड़ टेस्ट भी अच्छी जहां को मात्र आउ चारि मास बाकी अच्छी अर्थात मोदी 2019 चैलेंज बढ़ी जाइछि विरोधी को तांको सह लड़िबा को पावर डोज मिल जाइछि टीम मोदी को 2019 ठीक पूर्वरु चित करदेबा ये राहुल गांधी टीम रो एजाए सबुठारु बड़ सफलता गुजरात रे टक्कर तो देथिले किंतु विजय ठारु दूर रे रही गले किंतु एथर नैतिक विजय नुहे बर मिली सीधा विजय आहा पुणी 2019 ठीक पूर्वर बीजेपी को तारी ही गड़ में हर साधारण कथा नुहे बदलाव की जीत है घोटालों के खिलाफ अभियान करने की जीत है आम आदमी के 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 प्रति एक जो राहुल गांधी हमेशा बात करते थे कि आम आदमी किसानों के प्रति हमें कुछ करना होगा उसकी जीत है जीत इंसानियत की है एवे तो कांग्रेस पाई यहाँ ही सबुठारु बड़ कथा जे बीजेपी हरिगला 2019 कौन हेबो ताहा आगो को देखा जीवो किंतु वार्ता तो स्पष्ट होईछि जे नरेंद्र मोदी को पाई 2019 जेते सहज हेबो बोली कुहा जाउथिला सेते सहज हेबो नाही कम से कम विधानसभा निर्वाचन रो एमिति फलाफल परे तो आदो नुहे भारतीय जनता पार्टी का चुनाव 19वें लोकसभा आएगा और लोकसभा में हम फिर से पूरे 10वें 11 में से 10 और 11 सीट जीत फैक्टर इस वक्त कांग्रेस का चल गया बहुत सारे इश्यू है और उसके लिए मैंने कहा ना कि हम लोग बैठ के प्रमुख लोगों से बैठ के इस पर चर्चा करेंगे छत्तीसगढ़ में पराजय दायित्व जदियों रमन सिंह निजे नहीं मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान और राजस्थान में वसुंधरा राजे नेतृत्व कथा कहु किंतु पराजयर वार्ता ठारु बीजेपी केन्द्रीय नेतृत्व चाहे भी आखि बुलाई पारे ना कारण यही निर्वाचन को 2019 ट्रेलर भी कहला शिवसेना भाई सहयोगी जे बीजेपी उपरे चिड़ी रही पांच राज्य में निर्वाचन फलाफल तो सही दल कथा शुणार सुजोग आंतु बीजेपी भितर लोके भावुंजे दलर रणनीति में त्रुटि रही एबे एही पराजय परे टीम मोदी को 2019 पई नुआ गेम प्लान प्रस्तुत करबा को हेबो कारण जेउ रणनीति रे से विधानसभा निर्वाचन को कला ताहा तो टेस्ट रे फेल होई सारिछि बीजेपी पई सबुठारु चिंतार कारण हला जे प्रश्न राजनीति रो ब्रांड मोदी उपरे भी हेबो जहां सहारा रे 2019 अतिक्रम करबा को अछि ब्युरो रिपोर्ट न्यूज 18 ओडिया पांचटी राज्य में विधानसभा निर्वाचन फल आसला किंतु ए फल को 2019 महालड़ई सहित जोड़ी देखा जाउछि कथा हला ए सब राज्य में जदि बीजेपी और कांग्रेस 2019 भी ए फल पाती तेबे आग को कौन हेबो गत तीनटी निर्वाचन को देखा गले राजस्थान मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ में किछि मास पूर्व विधानसभा निर्वाचन परिणाम तुरंत परे होइतबा लोकसभा निर्वाचन परे पड़े ए तीनटी राज्य में ताजा निर्वाचनी परिणाम को हिसाब को देखा गले 2019 रे बीजेपी को बड़ क्षति होई पारे राजस्थान मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ रे एमिति वोटिंग हेले 2019 रे बीजेपी उपरे पड़िबो भारी एबर विधानसभा निर्वाचन फलाफल आधार रे देखिले बीजेपी हराइबो 31 टी लोकसभा सीट 2004 2009 2014 निर्वाचन रे देखिबा को मिलिथिला एमिति ट्रेंड प्रदर्शन दोहराइले 2019 बीजेपी उपरे भारी पड़िबो कांग्रेस हिंदी बेल्टर तीनटी प्रमुख राज्य राजस्थान मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ में राहुल गांधी नेतृत्व में कांग्रेस बीजेपी को क्षमतारु बेदखल कला लोकसभा निर्वाचन मात्र चारिमास पूर्वरु सामना को आसीथिबा विधानसभा निर्वाचन फल पर 2019 निर्वाचन को नहीं भी प्रश्न उठिबा आरंभ होइछि सबुठु गुरुत्वपूर्ण कथा हला जदि एबार हिसाब को देखा जिवो तबे कौन हेबो 2019 रो चित्र एहि सब राज्य रे विधानसभा रो सीट रो मैपिंग जदि लोकसभा सीट सह करा जिवो तबे बीजेपी को 2019 रे होई पारे अनेक क्षति जदियो मध्यप्रदेश राजस्थान रे बीजेपी सेते बेसी प्रभावित होई न पारे किंतु एमिति वोटिंग हेले लोकसभा निर्वाचन रे छत्तीसगढ़ रु बीजेपी एक प्रकार सफा होई जिवो विधानसभा निर्वाचन परिणाम आधार रे बीजेपी को मध्यप्रदेश रु 29 रु 17 टी राजस्थान रे 25 रु 13 टी ओ छत्तीसगढ़ रो 11 टी आसन रु मात्र गोटी आसन मिलुथिबा देखा जाउछि एहि सब राज्य रे 2004 2009 2014 रे भी
साधारण निर्वाचन रो 6 मास रु कम समय पूर्वरु होइथिला विधानसभा निर्वाचन परिसंख्यान अनुसार सेतेबेले भी लोकसभा निर्वाचन रे देखिबा को मिलिथिला विधानसभा निर्वाचन रो झलक केवल 2004 रे राजस्थान एथिरे व्यतिक्रम होइथिला जेउठी 2003 रे विधानसभा निर्वाचन रे जनता बीजेपी को प्रत्याख्यान करथिले किंतु लोकसभा पई 25 रु 20 टी आसन रे विजयी होइथिला बीजेपी जदि लोकसभा निर्वाचन उपरे विधानसभा निर्वाचन रो प्रभाव रो पैटर्न जारी रहे तबे बीजेपी पई 2019 रे बड़ क्षतिर कारण हबो 2014 रे बीजेपी राजस्थान रे 25 रु 25 आसन मध्यप्रदेश रे 29 रु 27 आसन एवं छत्तीसगढ़ रे 11 टी रु 10 टी आसन रे विजय हासिल करथिला अर्थात एही 3 टी राज्य रो 65 टी लोकसभा आसन मध्यरु बीजेपी को मिलिथिला 62 टी सीट विधानसभा निर्वाचन रो प्रभाव लोकसभा उपरे पड़िले बीजेपी रही संख्या कमी 31 रे पहुंची जाई पारे अर्थात बीजेपी को स्पष्ट भावे अधा लोकसभा आसन हरैबा को पड़ी पारे 2014 साधारण निर्वाचन रे हिंदी बेल्ट रो सबुठारु बड़ राज्य उत्तर प्रदेश रे बीजेपी 80 रु 72 टी आसन रे विजयी होइथिला एबे उत्तर प्रदेश रे एसपी बीएसपी कांग्रेस एवं आरएलडी भितरे महागठबंधन पई आलोचना चलिछि बीजेपी पई एठारे भी 2014 रो प्रदर्शन दोहराइबा संभव देखा जाउ नाही एमित्रे बीजेपी को हिंदी हाटलैंड रु मिलिबा को थिबा हि चोट भारी पड़ी पारे ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 18 ओडिया पांचटी राज्यर विधानसभा निर्वाचन फलाफलरु स्पष्ट जे बीजेपी पई 2019 एते सहज नुहे कांग्रेस रो विजय बीजेपी पई आत्ममंथन आवश्यक पड़ुछि एथि मध्ये प्रश्न उठुछि बीजेपी रो परास्त एवं कांग्रेस रो ए सफलता को कोण नाम दिया जीवो परिवर्तन मूड रे जनता भूली गले मोदी लहर हात पंजारे राजस्थान मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ मिजोराम रे कांग्रेस 5 तेलंगाना रे 21 बीजेपी पाई मुश्किल हेबो कि मिशन 2019 पांचटी राज्यर विधानसभा निर्वाचन फलाफल बहुत किछि कथा सिखाइछि बीजेपी पाई किछि संकेत भी देछि आउ एही फलाफलरु 2019 पाई कांग्रेस पाइछि संजीवनी मध्य प्रदेश राजस्थान छत्तीसगढ़ में बीजेपी को हमने हराया है और जो वहां के चीफ मिनिस्टर्स हैं उन्होंने जनता के लिए काम किया जरूर हमारी लड़ाई उनके साथ रही विपक्ष की लड़ाई हुई हमने उनको हराया मगर मैं उनको भी कहना चाहता हूं कि कांग्रेस पार्टी की ओर से जो उन्होंने मध्य प्रदेश के लिए छत्तीसगढ़ के लिए राजस्थान के लिए किया काम किया उसके लिए हम उनका धन्यवाद करते हैं और अब बदलाव का समय है तो अब हम उस काम को अब आगे ले जाने की कोशिश करेंगे निर्वाचन फलाफल को नहीं सबुठ बेसी खुशी कांग्रेस सभापति राहुल गांधी कारण कांग्रेस मुक्त भारत नारा सह दुहुवा कांग्रेस फलाफल बीजेपी को जवाब देवा भली होई बीजेपी हाथरु खसीथिबा एही तिनिटी राज्य को अबदारे रखिबा पई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी सभापति अमित शाह बेस उद्यम करथिले किंतु राजस्थान मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ जनता कांग्रेस उपरे भरोसा रखिले और दल को आपणाई नेले हेले मध्यप्रदेश जनता शिवराज सिंह चौहान सरकार को सीधा सड़क प्रत्याख्यान नकरी एमिति स्थिति रे दूरे देले जे बीजेपी एबे आत्मचिंतन पई बाध्य होईछि जो 2019 का चुनाव होगा वो केंद्र सरकार की परफॉर्मेंस पे होगा ना कि किसी राज्य सरकार की ना किसी मुख्यमंत्री की वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व के ऊपर चुनाव होगा जय पराजय परे विभिन्न राजनैतिक दल रे आत्ममंथन किसी नुआ कथा नुहे हेले एही पराजय बीजेपी पई सूचाई देछि जे आगो को आसुथिबा समय दल पई आदौ सहज नुहे पण बीजेपी पई एही पराजय चाषी युवक और महिला को असंतोषर प्रभाव कि चाषीों पर दिजाइवा प्रतिश्रुति कौन तृणमूल स्तर में पहुंची पारा ना बीजेपी पारंपरिक भोटर भाव जनाशुना सहरी वर्ग एवं बीजेपी प्रति नाराज कि देशर विकास प्रसंग धर्म राजनीति में मिलाई गला कि परिवर्तन चाहूले कि मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ जनता राजस्थान में प्रति पांच वर्ष से सरकार परिवर्तन धारा रोकवे बीजेपी विफल है कि एभली किछि प्रश्न एबे बीजेपी को बारंबार चिंता करिबा पई बाध्य करिवो कारण तेलंगाना रे मध्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी सभापति अमित शाह पूरा जोर लगाई प्रचार करथिले भी किछि फायदा हलानी
पूर्वोत्तर राज्य मिजोराम रे केवल गोटे मात्र आसन रे बीजेपी को संतुष्ट हेबाकु पड़ा। कांग्रेस पाई एही विजय संजीवनी भली होइतबा बळे बीजेपी आगरे पहाड़ भली एक प्रश्न छिड़ा कराई मिशन 2019 सहज हेब तो। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 18 ओडिया। पांचटि राज्यर विधानसभा निर्वाचन फलाफलरु स्पष्ट जनापड़ुछि जे कांग्रेसर भल दिन आसी जाउछि। राहुल गांधी 11 डिसेंबर 2017 कांग्रेस सभापति पदर निर्वाचित हेबार ठिक वर्षे परे ही तीन राज्यर फलाफल कांग्रेस सभापति को सबुठारु बड़ उपहार भाबरे मिली जाइछि। लोगों ने राहुल गांधी जी के रोड मैप को उसको पसंद किया। पर मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अभी जो माहौल बना है पार्लियामेंट चुनाव का कांग्रेस नेतांक चेहरा रे खुशी रो झलक देखी स्पष्ट जना पडुची एबे बीजेपी शासित राज्य रे राज करिवो कांग्रेस। मध्यप्रदेश छत्तीसगढ़ और राजस्थान रो जनता कांग्रेस उपरे विश्वास रखी दल को एक नुआ जीवन देइछती। कांग्रेस रो अच्छे दिन संपर्क रे आपन को आगो को कहिबु किंतु ता पूर्वरु देखंतु पांचोटी राज्य रो निर्वाचनी फलाफल। राजस्थान रे बीजेपी को मिली 73 आसन, कांग्रेस को मिली 69 आसन एवं अन्यान्य दल को 27 आसन मिली। सेपटे मध्यप्रदेश रे बीजेपी को 109 आसन मिलता बेले कांग्रेस को मिली 114 आसन, अन्यान्य दल को 7 आसन। कांग्रेस को सरकार गठन पई आउ 2 आसन दरकार। एपटे छत्तीसगढ़ रे बीजेपी को 15 आसन मिलता बेले कांग्रेस को 68 आसन मिली एवं अन्यान्य दल को 7 आसन मिली। तेलंगाना रे टीआरएस को 88 आसन मिलता बेले कांग्रेस 21, बीजेपी 1, एआईएमआईएम 7, अन्यान दल 2 आसन पाई। मिजोराम रे एमएनएफ 26 आसन पाई बेले कांग्रेस को मिली 5, बीजेपी को गोटे एवं अन्यान दल को 8 आसन मिली। तीनिटि बड़ राज्य राजस्थान, मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस विजयी होता बेले तेलंगाना रे टीआरएस विरोध में फेल मारी कांग्रेस मेंट। एटी कौनसी प्रकारे कांग्रेस 21 आसन जीति पारी। मिजोराम रे केवल 5 आसन रे संतुष्ट होबाकू पड़ी। राहुल गांधी 2017 डिसेंबर 11 कांग्रेस रो सभापति भावे निर्वाचित होइथिले। डिसेंबर 16 सभापति दायित्व ग्रहण करिथिले राहुल गांधी। दलर सबुठ बड़ पदरे बसिबा पूर्वरु उपसभापति थिबा बेले बहु पराजयर सामना करिछन्ति राहुल। एबे नजर पकाइबा 2017 विधानसभा निर्वाचन फलाफल उपरे। फेब्रुआरी मार्च 2017 गोवा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, मणिपुर, नवेम्बर 2017 हिमाचल प्रदेश में पुणि परास्त हेला दल। हेले पंजाब रे दल को मिलिला सफलता। सेबडे 2017 डिसेंबर 9 गुजरात विधानसभा निर्वाचन रे राहुल गांधी पार्टी रो समस्त दायित्व नै मैदान को ओल्हाइथिले आउ बीजेपी को कड़ा टक्कर भी देइथिले। किंतु मार्च 2018 नॉर्थ ईस्ट रो तीनिटी राज्य त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड रे कांग्रेस शोचनीय भावे परास्त होइथिला। मे 2018 कर्नाटक रे मेंटो सरकार करिवारे सफल हेला कांग्रेस। कांग्रेस बहु राज्यर लोकसभा उपनिर्वाचन रे सफलता हासिल करिछि। एबे 2019 मेगा फाइनल पूर्वरु तीन राज्यर विधानसभा निर्वाचन रे विजयी होइछि। तेणु प्रश्न उठिबा स्वाभाविक जे कांग्रेस रो अच्छे दिन आसीगला कि। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 18 ओडिया। समय सरी अधिक खबर देखा लॉग ऑन करंतु हम वेबसाइट news18odia.com। हमारो फेसबुक पेज है news18odia, ट्विटर आईडी है @news18odia, यूट्यूब चैनल है news18odia। बुलेटिन को एठी रखुछु। नमस्कार।